हेलो फ्रेंड्स, गुड इवनिंग। देखिए कितना अच्छा क्वालिटी का ये मॉडल शीट्स है। ये थोड़ा बड़ा शीट्स है। अगर आप लोगों को इससे छोटा शीट्स चाहिए तब आप लोग को मिल जाएगा आनंद कृषि खमार पे। ऑल काइंड ऑफ शीट्स आर अवेलेबल इन आनंद कृषि खमार। जो फार्मर नए हैं, हम लोगों से फार्मिंग सीखना चाहते हैं तो कॉल कर सकते हैं। बेस्ट क्वालिटी का शीट के लिए भी कॉल कीजिएगा। थैंक यू।